अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर हुमैरा अंदलीब, होम्योपैथिक डॉक्टर, हर्बलिस्ट। तो फ्रेंड्स, आज मैं जिस टॉपिक पे नॉलेज शेयरिंग करूँगी वो है फ़ीवर। जैसा कि आप जानते हैं कि जब भी कोई मौसम तब्दील होता है तो नज़ला ज़ुकाम और साथ फ़ीवर आन मौजूद होता है। और ये सबसे बड़ी बीमारी है जो कि दुनिया की मोस्टली हर पॉपुलेशन में हर एक ने इसको एक्सपीरियंस किया हुआ है और तकरीबन सबको फ़ीवर में कभी ना कभी गुजरना पड़ता है। अब फ़ीवर के हवाले से मैं चंद चीज़ें आपको बताना चाहूँगी कि ये एक ऐसा मर्ज़ है जिसमें लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। अब बेसिकली फ़ीवर है क्या? फ़ीवर असल में बुखार जो है हमारे जिस्म का एक नेचुरल मुदाफ़ती निज़ाम को ऊपर करने का तरीका है, जिसमें अगर कोई इन्फेक्शन या चेंज ऑफ वेदर की वजह से कोई अंदर हमारे इन्फेक्शन सार उठाता है तो हमारे बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाता है और उसको बाहर निकाल देता है। 100 तक फ़ीवर रहे तो मामूली घर के कहवे वगैरह या पैनाडोल वगैरह लेके तो इसको हमें ट्रीट करना चाहिए। किसी बड़ी दवाई की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि जब भी वेदर चेंज होता है तो हमारी इम्यूनिटी थोड़ी नीचे चली जाती है। तो इस इम्यूनिटी को बूस्ट करें, फ़ीवर की इस तरह ट्रीटमेंट करें। असल में मसला तब आता है जब फ़ीवर बहुत ज़्यादा हाई ग्रेड हो जाता है, 103 104। यहाँ लोगों को बहुत परेशानी होती है, ख़ास तौर पर छोटे बच्चों के हवाले से, क्योंकि छोटे बच्चे बहुत हसास होते हैं, उनका सिस्टम बहुत हसास होता है और वो सर को पड़ जाता है और फिट्स का ख़तरा होता है। तो इस सिलसिले में कोशिश करें कि जब भी हाई ग्रेड फ़ीवर हो जाए तो आम रूम टेम्परेचर के पानी से उनके सर पे पट्टियाँ करें, उनके हाथों को मलें, उनके पाँव को मलें और इस तरह, और हल्की फुल्की पैनाडोल वगैरह या कोई बुखार उतारने वाली दवा दे के तो बुखार को सेटल करने की कोशिश करें। फिर देखें कि क्या कोई इन्फेक्शन है, गला ख़राब है, कोई छाती में इन्फेक्शन है, कोई यूटीआई तो नहीं है, उसकी रीज़न को दूर करने की कोशिश करें। तो आम बुखार जो मौसम की तब्दीली से होते हैं वो हल्के फुल्के कैवे लेने से और पैनाडोल के ट्रीटमेंट से उतर जाते हैं। और अगर थोड़ा हाई ग्रेड हो जाए तो फिर स्पॉन्जिंग वगैरह करें। इन केस के आपको नहीं समझ आ रही या आप ज़्यादा वरीड होते हैं तो हमारे पास एक होम्योपैथी की दवा है, एकोनाइट 30। एकोनाइट 30 हर एक को दी जा सकती है, बच्चे, बूढ़े, जवान, इवन के न्यूली बॉर्न बेबीज़ को भी दी जा सकती है। तो एकोनाइट 130 का एक एक कतरा घंटे घंटे के बाद या 15-15 मिनट के बाद छोटे बच्चों को भी दोहरा सकते हैं, बड़े भी ले सकते हैं 5-5 कतरे। तो ये जो एकदम जो सर को बुखार चढ़ जाता है ना या फिट्स का ख़तरा होता है, उसको ये नहीं होने देगा और बॉडी को स्टेबल हालत में रखेगा। तो आप इसको भी यूटिलाइज़ कर सकते हैं। घरेलू कहवे पिएँ, जब भी मौसम बदलता है अपनी इम्यूनिटी को ऊपर रखें। इसके लिए इम्यूनिटी को ऊपर रखने के लिए विटामिन सी का नाम बहुत ज़्यादा आता है, तो विटामिन सी लेमन में है, मुख्तलिफ़ सब्जियों में है। लेकिन अगर इसको नहीं यूटिलाइज़ कर सकते तो आंवला पाउडर को शहद में डाल के रख दें और जब भी मौसम तब्दील होता है वो 15-20 दिन या हफ़्ता यूज़ कर लें। इससे इम्यूनिटी बहुत बढ़ जाती है। इसके साथ एवियन या विटामिन ई बहुत अहम रोल अदा करता है। तो विटामिन ई 400 mg का बड़े भी ले सकते हैं, 200 mg छोटे बच्चों को दिया जा सकता है। जब भी वेदर तब्दील हो, लौंग, दालचीनी या छोटी इलायची के कहवे वगैरह बना के पिएँ, साथ ये विटामिन सी और ई का यूज़ कर लें तो फ़ीवर इतना नहीं होगा। इन केस हो भी जाता है तो स्पॉन्जिंग करें और एकोनाइट 30 भी यूज़ कर सकते हैं। रिगार्ड्स, डॉक्टर मेरा।